हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक अनदर न्यू व्लॉग। कैसे आप सब दोस्त? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, फाइनली सुबह का टाइम है और इस वक्त मैं घर पर हूँ और ये रहा सामने किटली में चाय पीने वाला हूँ। और आज हमारा भैंस का डिलीवरी होने वाला है, यानी कि बच्चा देना है। तो गाइस, हमारे साथ जुड़े रहिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है।